ये दोस्तों आज बनाते हैं बेसन की मसालेदार सेव। बेसन में सबसे पहले हमने संचर नमक का पानी ले लिया जिसे काला नमक कहा जाता है। उसके बाद हींग और नमक स्वाद अनुसार डाल दिया। उसके बाद उसमें हल्दी, लाल मिर्च स्वाद अनुसार हमने बेसन के हिसाब से डाला है और इस सबको अच्छे से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद इसमें हमने थोड़ा थोड़ा पानी ऐड किया है। एक चीज का खास ध्यान रखना है कि ये बहुत ही ज्यादा पतला नहीं होना चाहिए, ना ये बहुत ज्यादा कड़क होना चाहिए। तो धीरे धीरे करके पानी ऐड करते जाना है। इसकी कंसिस्टेंसी हम जैसे अपना रोटी का आटा बनाते हैं वैसे होनी चाहिए। और एक और चीज याद रखिएगा कि ये हाथ में बहुत ही चिपकता है, तो अगर ये चिपकने लगे तो आप इसको किसी चम्मच या किसी चीज के इस्तेमाल से इसको आप अलग कर सकते हैं। बस इसको अच्छी तरह से मिक्स करके आटे की तरह बना लेना है। हाथ में जब ये चिपक जाए तो इसको किसी चम्मच की मदद से निकाल लेना। ध्यान रखिएगा कि पानी ज्यादा ना पड़े। तब तक हमने तेल गरम करने रख दिया है कढ़ाई पर। और सेव बनाने के लिए हमने आटे में थोड़ा सा तेल लगा लिया है ताकि ये हाथ से जो चिपका हुआ आटा है वो अलग हो जाए। सेव बनाने के लिए हमें इसका मशीन चाहिए जो कि पित्तल या स्टील का मिलता है। ये आप देख सकते हैं हमने छोटे छोटे बॉल्स कर लिए हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के, और ऐसे छोटे छोटे बॉल्स बना के इस मशीन के अंदर हमने भर दिए हैं। इसको ऊपर तक भर के थोड़ा सा प्रेस कर लिया है हल्के हाथों से। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। मशीन के ऊपर के हिस्से में हमने सब जगह थोड़ा सा तेल रब कर दिया है ताकि ये कहीं पे भी चिपके नहीं। और इस मशीन को हमने बंद कर लिया है। अब बड़े ध्यान से हम इसकी सेव बनाएंगे। बस इसको गोल गोल घुमाते जाना है। और देखो ये हो गया तैयार हमारी सेव का एक गुच्छा। इसको पलटना नहीं है जब तक ये पक ना जाए। जब ये पक जाए तब इसको पलट देना है। दोनों साइड से अच्छे से तल के पका लेके हम इसे बाहर निकाल लेंगे। ये सेव खाने में बहुत ही मजेदार लगती है और नमकीन में ये सबसे बेस्ट है। आजकल दिवाली का फेस्टिवल है तो नाश्ते में ये सेव काफी बनाई जाती है। बच्चों को और बड़ों को सबको ये पसंद आती है। तो ये देखिए रेडी है हमारी सेव। अब हम दूसरी सेव भी इसी प्रकार से बना लेंगे। जब ये एक तरफ पक जाए तो इसको हम पलट लेंगे। अब ये दोनों साइड अच्छे से पक चुकी है तो इसको हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए दूसरी सेव भी रेडी है। इसको हम मुरमुरे के साथ या ऐसे ही स्नैक्स में खा सकते हैं। तो है ना बड़े ही मज़ेदार स्नैक्स। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। थैंक यू।